तैयार हो गए? तैयार तो हो गए। शरीर का बनाना पहले भूलता है। भूल जाओगे, ऐसे भूल जाओगे भाई। खेल गए वाह उस्ताद, एक झूला लगा के दिखाया तो कहते हैं कि किसी ने देखा तो किसी ने नहीं देखा। कमाल ऐसा दिखाओ जैसे महात्मा गांधी का चरखा घूमता था। तो भाई महात्मा गांधी का तो चरखा चरखा था, ये तो धरती से 12 फीट की ऊंचाई है, पैरों से नाजुक रस्सी होती है। अरे भाई महात्मा गांधी के चरखे की तरह घूमेंगे तो भाई हाथ पैर से टूट जाएंगे। करोगे तो मरोगे की रानी बात। इस तरह बनाते हो अपने शरीर का बैलेंस, कैसे घूम के दिखाते हो। थोड़ी दूर से भी खतरनाक कैसे? पीछे उस्ताद आगे झूला लगता है तो आगे झूला लगा दिया। अरे पीठ प्राइस का देश होता है, पीछे दिखाई नहीं देता, झूला कैसे लगेगा? भाई खिलाड़ी बात शरीर का बैलेंस बनाओ। और भाई पीछे झूला लगा के तालियां हो जाए सर, जोरदार तालियां। डरी बैठी यार, नहीं सकता।